नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रत्नेश तिवारी और आप सभी का मेरे YouTube चैनल पे स्वागत है। जैसे कि मैंने अपने पिछले वीडियो में कहा था कि मैं अपना स्टोरी 4 पार्ट में शेयर करूंगा, तो मैंने अपना पहला पार्ट अपलोड कर दिया है जिसका नाम है मोबाइल। तो अगर आप सभी ने मेरा पहला पार्ट नहीं देखा, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप जाके वहां पे क्लिक करके देख सकते हैं। तो चलिए सेकेंड पार्ट ट्रेन स्टार्ट करते हैं। मैं वहीं से स्टार्ट करूंगा जहां पे मैंने अपना पहला पार्ट खत्म किया था। जब हम लोग इलाहाबाद रेलवे स्टेशन पे पहुंचे थे, तो मैं वहीं से स्टार्ट कर रहा हूं। तो जब हम लोग स्टेशन में पहुंचे तो प्लेटफॉर्म पे गाड़ी लगी हुई थी। तो वहां पे एक समस्या ये आ रहा था कि मुझे ट्रेन के अंदर कैसे ले जाया जाए। तो एक बड़ी समस्या थी क्योंकि मैं स्ट्रेचर पे था, तो मुझे ऐसा उठा के भी नहीं लेके जाया जा सकता था, क्योंकि हाथ पैर अगर टूटा हुआ तो भी तो लेके जा सकता, लेकिन फिर भी तो वहाँ पे एक दिक्कत ये बात का था कि जो स्ट्रेचर था वो काफी चौड़ा था और जो ट्रेन का जो गेट था वो काफी छोटा था, मतलब काफी पतला था, तो इसमें जा नहीं रहे थे। तो वहाँ पे एक समस्या ये था। तो एम्बुलेंस के पास एक क्या बोलते हैं, कपड़े का स्ट्रेचर रहता है, हर एम्बुलेंस में रहता है। तो वहाँ पे दिक्कत ये था कि जब उसने मुझे लिटा के मतलब ट्राई किया मुझे उसके लिटा के ले जाने के लिए, तो वहाँ पे मेरा कमर जो है ऐसा बेंड हो रहा था, तो जिसकी वजह से मुझे बहुत पेन हो रहा था। तो वो प्लान भी स्किप करना पड़ा। तो फिर सब लोग सोचने लगे इनको कैसे लेके जाया जाए। तो उन्होंने मुझे ऐसा कमर में पकड़ के, मतलब जैसे नॉर्मली हम लोग किसी को पकड़ के ऐसे उठाते हैं तो वैसा लेके जाया, लेकिन जो कि बहुत ही गलत तरीका था। ऐसा बिल्कुल नहीं लेके जाना चाहिए था। 3 जन को पकड़ना चाहिए था, एक जन को बीच में, एक जन को आगे और एक जन को पीछे। कुछ अगर ऐसा करके लेके जाते थे तो भी इजीली था, लेकिन दिक्कत ये बात का था कि मुझे और प्लस वो तीनों गेट में इंटर कैसे करते थे, जो कि बहुत ही दिक्कत था। तो यहाँ पे मैं रेलवे का अपनी तरफ ध्यान खींचना चाहूंगा कि जैसे हर डिब्बे में 4 दरवाजे होते हैं, 2 दाईं तरफ होते हैं, 2 बाईं तरफ होते हैं, और कोई भी 2 दरवाजे लो जो आमने सामने हो, उसको ऐसे उन लोग मॉडिफाई करें, ऐसा मतलब डिजाइन करें ताकि जो व्हील चेयर पे आते हैं, जो स्ट्रेचर पे आते हैं, उसको दरवाजों को ऐसे एडजस्टेबल बनाया जा सके ताकि जरूरत के हिसाब से उसको छोटा बड़ा किया जा सके, उसको मतलब जरूरत के अनुसार उसको एडजस्ट किया जा सके। तो मैं प्लीज रेलवे के इंजीनियर से, रेल मंत्रालय से प्लीज ये रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे ही नहीं, ऐसे लाखों करोड़ों लोग को मतलब ये समस्या का सामना करना पड़ता रहेगा। तो मुझे जब ऐसे मुझे कमर से उठा के लेके जा रहे थे तो मैं बहुत तेज पेन हुआ, तो मैं बहुत तेज से चिल्लाया। तो तकरीबन उस समय 1:30 बज रहे थे रात के, तो सब लोग सो रहे थे। तो अचानक सब लोग उठ गए, बोले क्या हुआ, कौन चिल्ला रहे। तो उन्होंने सब मुझे मतलब मिलके मेरे मतलब सीट तक पहुंचाया। तो मेरा सीट नंबर 8-9 था। तो वहाँ पे मुझे एक दिमाग में ये ख्याल नहीं आया, या फिर मेरे जो फैमिली थे वहाँ पे उनको नहीं आया, मुझे या फिर मेरे फैमिली को उनसे रिक्वेस्ट करने थे, जिसका सीट नंबर 1 था और मेरा 8-9 था। तो वहां से गेट से मेरे सीट नंबर तक जाने में तो बहुत ही दिक्कत का सामना करना पड़ा। तो आप सब जानते हैं कि छोटी जगह में कैसे एडजस्ट किया गया है पूरा रेलवे का सीट और सब वगैरह वगैरह। तो मुझे इनसे रिक्वेस्ट करना चाहिए था कि प्लीज सर आप मेरा सीट एक्सचेंज कर लीजिए, आप मुझे यहाँ पे बैठने दीजिए, आप मेरे सीट पे मतलब चले जाइए। तो क्योंकि अगर यही सेम समस्या उतरते वक्त भी आएगा जो अभी चढ़ते वक्त आया था, तो ऐसा कुछ दिमाग में उस टाइम पे आया नहीं, क्योंकि उस टाइम पे सब लोग सोच रहे थे बस कैसे भी करके इनको मतलब सीट तक पहुंचा जाए। और दूसरी बात ये कि सबको पता भी नहीं था कि मुझे इतना गंभीर चोट लगा, नहीं तो मैं डायरेक्ट फ्लाइट से आ जाता था मुंबई। सबको लग रहा था कि क्योंकि मुझे नॉर्मल था, जैसे मैंने अपने पिछले वीडियो में कहा था कि देखने में सिर्फ मुझे लग रहा था कि छोटा मोटा चोट लगा है, और जबकि मुझे अंदरूनी चोट लगा था। तो इसीलिए सब लोग सोचे कि ट्रेन से जाएंगे आराम से, तो लेटते हुए, क्योंकि प्लेन में लेटने का वो भी नहीं रहता, कमर में चोट लगा है तो ज़्यादा बैठ भी नहीं सकते थे। तो फिर वहाँ से मेरे सीट तक उन लोगों ने मुझे पहुँचाया। फिर इसके बाद मेरा पेन तो मतलब काफ़ी मतलब बढ़ गया था, तो फिर भी मैं उसको बर्दाश्त कर रहा था। तो फिर इसके बाद आप 3-4 घंटे के बीतने के बाद एक्सट्रीम पेन होने लगा।
तो मैंने नहीं, मेरे पेरेंट्स ने टीटी को मतलब पूछा कि अगला स्टेशन पे आप किसी को इन्फॉर्म कर दो, या फिर कोई अगर डॉक्टर रहेगा तो उनको प्लीज़ इन्फॉर्म कर दो कि इनको इतना पेन हो रहा है, तो कुछ अगर मेडिसिन प्रोवाइड कर सके तो करा दीजिए। तो टीटी ने बोला ठीक है, मैं नेक्स्ट स्टेशन कोई आ रहा है, शायद कोई नाम नहीं पता है लेकिन कोई मतलब बड़ा ही स्टेशन था, तो वहाँ पे उन्होंने इन्फॉर्म कर दिया था टीटी ने, जो कि बहुत ही अच्छी बात थी। तो फिर इसके बाद उन्होंने इन्फॉर्म किया, और फिर जब हम गाड़ी उस स्टेशन पे पहुंची तो वहाँ पे डॉक्टर पहले से मतलब मौजूद था। तो फिर जब डिब्बे में आया तो उन्होंने दवा दिया, क्या दवा दिया, पेन किलर दिया, फिर क्या दिया मुझे कुछ आइडिया नहीं है, बस उन्होंने वो दवा खाया तो हाफ एन आवर के बाद मेरा पेन जो है बंद हो गया। तो उन्होंने एक एक्स्ट्रा डोजेस भी दिया ताकि अगर फिर से अगर 3, 4 या 5 घंटे के बाद दवाई का असर खत्म होता है, फिर से पेन स्टार्ट होता है, तो आप इसको ले लीजिए। तो फिर इसके बाद मैंने दवा लिया, फिर उसके बाद पेन बंद हो गया। फिर इसके बाद वहाँ से गाड़ी फिर निकली, फिर डायरेक्ट दूसरा जो डोजेस दिया था उसको लेने की जरूरत भी नहीं पड़ी। फिर डायरेक्ट मुंबई हम लोग पहुँचे, लोकमान्य तिलक टर्मिनस। तो वहाँ से सब लोग, मेरी फैमिली, डॉक्टर, एम्बुलेंस, सब लोग पहले वहाँ से पूरा मौजूद था। तो फिर से वही समस्या है जो मुझे ट्रेन में बिठाते वक्त आई थी कि इनको उतारा कैसे जाए। तो वहाँ पे एक इमरजेंसी विंडो भी था, उसको भी ओपन करने का ट्राई किया कि इनको खिड़की से स्ट्रेचर में बिठा के, ताकि रेलवे का विंडो रहता है, एसी का जो रहता है काफ़ी ब्रॉड रहता है, तो उसमें आसानी से स्ट्रेचर आ जा सकता है। लेकिन हम लोग ने ट्राई किया, वो ओपन नहीं हुआ। तो फिर उसके बाद फिर वही कपड़े का स्ट्रेचर पे लिटा के फिर से उस समय तो मेरा पेन मतलब अगर थोड़ा सा भी मूवमेंट हो रहा था बहुत ज़्यादा पेन हो रहा था। तो उन्होंने मुझे कपड़े का स्ट्रेचर पे लिटा के, कोई तो अब कौन था मुझे पता नहीं, लेकिन जो भी था मतलब बहुत ही अच्छा व्यक्ति था। उन्होंने मेरे कमर के नीचे पूरा ऐसा मतलब सपोर्ट दिया था, मतलब ऐसा बैठ के मतलब अपने पीठ का सपोर्ट दिया था, तो ताकि मेरा जो बैक है वो स्ट्रेट रह सके। तो उन्होंने जब तक मैं रेल के डिब्बे से बाहर नहीं निकल गया तब तक वो मेरे बैक के नीचे बैठा हुआ था, ताकि मेरा बैक थोड़ा सा भी बेंड ना हो। तो फिर वहाँ पे जब एम्बुलेंस में बिठाया गया, फिर इसके बाद मैं हॉस्पिटल पहुँचा। फिर यहाँ पे जब आके डॉक्टर ने देखा तो उन्होंने पहले MRI करवाने के लिए बोला, फिर एक्सरे करवाने के लिए बोला। फिर उन्होंने जब MRI देखा, फिर उसके बाद उन्होंने बोला तो बहुत ही गंभीर चोट लगा है। तो फिर अगला स्टोरी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।